हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिव्या शर्मा। आज मैं आपको बताने जा रही हूं खांसी और बलगम से छुटकारा कैसे पाएं। बलगम एक ऐसी चीज है, यह कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं है, लेकिन ये अगर गले और छाती में जम जाए तो उसकी तकलीफ बहुत ज्यादा होती है। लेमन टी। लेमन टी लेमन के अंदर यानी कि नींबू के अंदर सिट्रिक एसिड और विटामिन सी पाया जाता है, जिसके कारण हमारे बलगम बाहर निकलने में मदद मिलती है। लेमन टी बनाने के लिए चाय, जो हमारी चाय पत्ती होती है, हम वो ले लें और आधा नींबू लें और आधा चम्मच शहद मिक्स करके 1 कप लेमन टी बनाकर दिन में 2-3 कप लेमन टी पिए। आपकी बलगम आसानी से बाहर निकल जाएगी। अदरक। अदरक और शहद, 100 ग्राम अदरक लेकर और उसमें 3-4 चम्मच शहद के मिक्स करके एक पेस्ट तैयार करें। आधा आधा चम्मच दिन में 4-5 बार ये मिक्सचर लें। आपका जो अंदर की बलगम है वो अपने आप निकल जाएगी। गार्गल का इस्तेमाल करें। आप 1 गिलास गर्म पानी लें, यानी कि गुनगुना लुकी वार्म वाटर लें और उसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल लें और इसके गरारे करें। गरारे करने से आपकी बलगम बाहर निकलने में मदद मिलेगी। भाप लें। आप 1 कटोरे में पानी गर्म करें और अपने सिर पर टॉवल रखकर उससे भाप लें। अंदर की जो बलगम है वो कट कर बाहर आ जाएगी। लहसुन और नींबू। लहसुन और नींबू दोनों के अंदर ही सिट्रिक एसिड और विटामिन सी नींबू के अंदर पाया जाता है। इन दोनों को मिक्स करके चाहे थोड़ा सा ही ले लें, आधे से आधा चम्मच ही ले लें, यानी 1/4 चम्मच ले लें। दिन में 4-5 ये 1/4 लेने से बलगम खुद ब खुद बाहर निकल जाएगी, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट तत्व पाए जाते हैं जो हमारे अंदर जमे हुए इन्फेक्शन को बाहर निकाल देते हैं। नींबू और शहद। जैसे कि नींबू के अंदर सिट्रिक एसिड और विटामिन सी पाया जाता है, ये हमारे गले को साफ करता है और शहद हमारे गले को स्मूथ बनाता है। हाइड्रेट रहें, यानी कि खूब पानी पिए ताकि बलगम खुद ब खुद बाहर निकलने में मदद मिल सके। गाजर का जूस पिए। गाजर का जूस दिन में 4-5 बार पिए, यानी कि आधा गिलास 1 बार में पीना है और उसके अंदर आधा चम्मच शहद ऐड करना है। ऐसा करने से भी जो अंदर की बलगम है वो बाहर निकल जाती है। इन 8 उपायों में से आप कोई भी एक उपाय कर सकते हैं, लेकिन 8 उपाय में से 3 उपाय कुछ ऐसे हैं, जैसे कि हाइड्रेट पानी लेना, पानी ज़्यादा पीना और भाप लेना और गार्गल करना। ये तीनों उपाय तो करने ही हैं। बाकी जो 5 बचते हैं, 5 में से आप कोई भी एक इनके साथ ऐड करके 4 उपाय करें। ज़्यादा से ज़्यादा 5-10 मिनट के अंदर आप रिलैक्स महसूस करोगे। एक बार अगर आप इनमें से कोई एक उपाय कर लेते हो 5 में से, तो आपको इफेक्ट अपने आप दिखेगा और फिर आप खुद ब खुद आपका दिल करेगा ये उपाय करने के लिए। ये थी इन्फॉर्मेशन अपने गले और छाती में जो नाक के अंदर जो बलगम जम जाती है उसे निकालने की। ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी, प्लीज़ अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मेरे लोगो पर क्लिक करें ताकि मेरे आने वाली वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। एक और नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए स्टे हेल्दी, ऑलवेज बी हैप्पी। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ओके, बाय।